15 सितंबर को एक वीडियो सामने आती है जिसमें अनआइडेंटिफाइड एक फ्लाइंग ऑब्जेक्ट रशिया की धरती पर क्रैश करता है। इनिशियली ऐसी रिपोर्ट सामने आती हैं कि यह एक यूक्रेन का अननेम्ड एरियल व्हीकल है। बाद में एक ट्विटर यूजर इस बात की पुष्टि करता है कि यह यूक्रेन का नहीं है बल्कि रशिया द्वारा MiG-31 से छोड़ा गया एक हाइपरसोनिक किंजाल मिसाइल है, जो कि रशिया में ही मिसफायर कर गया, जबकि रशियन इसे यूक्रेन में ड्रॉप करना चाहते थे। दोनों देशों के अपने अलग अलग वर्जन हैं और एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं, लेकिन अभी इस बात का पता नहीं लगाया जा सका है कि यह फ्लाइंग ऑब्जेक्ट किसका था। आपको क्या लगता है, ये ऑब्जेक्ट या मिसाइल किसका हो सकता है? कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं।